अस्सलाम वालेकुम। मौसम ख़राब है, फ्लू फैला हुआ है, तो घर में ही बना लें कफ सिरप। इसके लिए 1 कप पानी ले लें। ये 5 खजूरें मेरे पास अजवा थी, कोई भी ले सकते हैं सॉफ्ट वाली। इतनी सी दालचीनी डालें और ये हनी का डालेंगे 2 या 3 चम्मच, और ये शक्कर जो है ये बड़े 2 चम्मच डालेंगे, और इन सब को हमने बॉयल करना है। सारी चीज़ें डाल के अब ये पक रहा है, तो जब देखें कि खजूर जो है वो नरम हो गई है और ये भी थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया, तो 1-2 मिनट और पकाते हैं ताकि गाढ़ा हो जाए। उसके बाद हमने इसको जग जो होता है चॉपर का, उसमें इसको ग्राइंड कर लेना, तो ये गाढ़ा सा ये सिरप बन जाएगा। इसको सुबह शाम में इस्तेमाल करें तो बाज़ार का कप सिरप लेने की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।